करो कितनी खिचड़ पिचड़ हो रही है, इतने सारे डॉक्यूमेंट फिल कराए जा रहे हैं हम लोगों से, बहुत परेशान हो गए भाई। और ये देखो भाई स्टार्टेक की बेसमेंट, यहाँ पे कितनी गाड़ियाँ पार्क है, नहीं देखा जाता, बस यही बात है। तो मतलब टेस्ट ऐसे है, टेस्ट एकदम घटिया है। वाह क्या बात है अफजल भाई, क्या बात है। ये अबे ये उसे टैप होता है, टैप होता है। सो गाइज ये होने वाली है वीडियो, मेरा फर्स्ट डे इन स्टार्टेक। सो कल मेरा इंटरव्यू हुआ था, आज डॉक्यूमेंटेशन है और आज में भी पहला दिन भी हो। सो चलते हैं भाई। सो अभी अपन लोग चलेंगे मेट्रो से, मतलब पूरी लखनऊ वाली लाइफ स्टार्ट हो चुकी है अपनी। सो लेट्स गो। अपन लोग आ चुके हैं अपना फर्स्ट डे यहाँ पे स्टार्टिंग में। दिस इज अवर फर्स्ट डे गाइस। हम लोग सोच रहे थे कि आज फर्स्ट डे होगा, पर आज फर्स्ट डे नहीं है। सो आज डॉक्यूमेंट्स वगैरह चेक कर रहे हैं। इंट्रोड्यूस करो भाई। माय नेम इज अफजल। अफजल भाई है। माय सेल्फ आदित्य। माय नेम इज पितेश। हेलो माय नेम इज दीप। सो यहाँ पे सब बैठे हुए हैं और अभी हम लोग आए थे भाई 9:30 बजे, तो मैं आ गया था जल्दी, पर अभी भी कुछ समझ नहीं आ रहा है क्या हो रहा है यहाँ पे। सो देखते हैं और सैलरी आज डिस्कस होगी। सो देखते हैं कितनी एक्सपेक्ट करो सैलरी। बता चुके पहले यार, मतलब पैकेज होना चाहिए यार, कम से कम मिनिमम 6 लाख का तो पैकेज होना चाहिए। अलग से निकालेंगे पूरी टीम के। ब्रो कितनी खिचड़ पिचड़ हो रही है, इतने सारे डॉक्यूमेंट फिल कराए जा रहे हैं हम लोगों से, बहुत परेशान हो गए भाई। हम लोगों को कम से कम 24 पन्ने पे साइन कराया गया है यहाँ पे, पूरा इनके पॉलिसीज जो है उस हिसाब से साइन करना होता है। सो देख सकते हो आप लोग, हो गया। और अभी हम लोग आए थे सुबह 9:30 बजे और जा रहे हैं 5:16 पे। बहुत ही भाई डॉक्यूमेंटेशन अभी तक फिल ही कर रहे थे, बहुत प्रोसेस लंबा था आज। और हम लोग की ज्वाइनिंग हो चुकी है और सैलरी भी डिस्कस कर ली गई है, कितनी है कितनी नहीं है। और हाँ, सो मंडे से अपन लोग ज्वाइन कर रहे हैं। वी आर सिलेक्टेड फ्रॉम इंटरव्यू एंड दिस इज आवर फोर्थ डे। सो हियर वी हैव आयुष एंड हियर वी हैव देव एंड हियर अविनाश। I will ask some question regarding interview. What was your experience? So, tell me like what you feel. Like what are the first question asked from the interview? In us, yeah. In first round, sir was asking one question only. Self your introduction. Give me your introduction. Okay. And other question like. And other. What is the environment when you enter the cabin? What was the environment? Like there are the other people with you or you are the only one there? Many people. Okay, so you are saying that was the group interview, right? First yeah. Interview is a group interview. Yeah. And they ask basic question like introduction and introduction. Okay, stop. Only. They tell me. In the first round, sir, is only 5 to 6 members are there in the first round. Is there a group round out there? The first question that sir asked is self introduction is the first part where you have to just introduce yourself individually. It is not like you have a group and you have to speak, all of them are speaking at a particular time. One by one you have to just introduce yourself. Then after the second round, and we started the candidate who was selected in the first round are going to to attend the second round. In the second round there are 3 members going in a particular cabin. Then after as the process was going. No, you are right Dev, but the audience want to know. Okay. Yeah, what is the question? The question was that sir firstly asked that how you just come in StarTech, how do you know about how the job are coming, do you have any referral or your friend has given you the session for that? My friend has given the session about this. Then he said what do you know about the StarTech? Okay. Tomorrow sir, it is a very good platform for the beginners and from the experience too. Because it's a very good opportunity to just grab something which are coming in front of you, and you have to just select. You will be selected by getting your all type of skills. Okay. By that you can select it. Okay. So Dev, I want to know that after your interview and you're so like the process going on for so long, like it's now the fourth day. So you got to know that
in which criteria you are selected. So what are you, what your job, like what you will do exactly? I'm just selected in the Uber in L4 Hamilton. The main thing is that if we have to just in the Uber process, in the we have to just do a chat process. It is a chat process where we have to just solve the query of the customer that they are facing. Yeah, so we are basically dealing with the riders and we will reply the emails regarding their queries and we have to solve them. Not, this is a non-voice process. Basically, starting is known for the calling process. If you are coming here, you have the basic knowledge of computer. You have to. And download the Type Master app software in your computer and start practicing. Because without practicing, you are not going to be selected. Yeah. Maybe you can get selected, but when you got in the job. In the permanent job after the training period, you will face a lot of problem when you don't have the typing speed over there. Yeah. How do we just solve the question of a particular member or the particular customer? So we have the lot of cases when people cannot fulfill the requirements of interviewers, so they are fired. Like not the fired because they stop reviewing. Immediate action was taken place. और ये देखो भाई स्टार्टेक की बेसमेंट, यहाँ पे कितनी गाड़ियाँ पार्क हैं और यहाँ पे ये भी पार्क है। कौन लड़का पार्क है भाई, ये सही जुगाड़। यहाँ पे पार्क है हाँ? It's a park. ये गाड़ी का पार्क है। Zomato. हेलो गाइस, अल्लाह हाफिज। अल्हम्दुलिल्लाह गाइस, एक महीने में इसका 10 के फॉलोअर जल्दी करिए। करो भाई करो। अभी बिकम टू स्टार्ट टेक। फाइनली अपन लोग अभी बैठे हुए हैं स्टार्ट टेक के कैफेटेरिया में और यहाँ पे अपन लोग कॉफी वगैरह पी चुके हैं और ये हमारा है 8 से 9 दिन अभी तक का काफी अच्छा एक्सपीरियंस जा रहा है। और ट्रायल अभी तो हम लोग का ट्रेनिंग पीरियड चल रहा है तो इतना कुछ ज्यादा नहीं हो रहा है यहाँ पे एक्टिविटी, तो अभी मज़ा आ रहा है, काफ़ी सीखने को मिल रहा है यहाँ पे। और यहाँ पे मेरे साथ दो लोग बैठे हुए हैं, अभी आपको इंट्रोड्यूस कराते हैं। तो यहाँ पे देव बैठे हुए हैं और यहाँ पे आयुष बैठे हुए हैं। और कैसा रहता है यहाँ पे कैंटीन का खाना, कैसा है? गुड, सो कॉल्ड सो रद्दी बट काम चल जाता है। मतलब यही है ना कि अगर भूख लगी हो तो टेस्ट नहीं देखा जाता, बस यही बात है। तो मतलब टेस्ट ऐसा है? टेस्ट एकदम घटिया है भाई, इतना भी हार्श नहीं होना है। थोड़ा सा बात एक्चुअली किया कि यहाँ पे टेस्ट ये नहीं बोलोगे कि एकदम प्रोफेशनली बना रहे हैं, बट ठीक है, खाने के अकॉर्डिंग आपका खाना भी अच्छा मिलता है। लेके आता है उससे मत लो। फिर लोग कैसे मिल रहे हैं यहाँ पे? लोग यहाँ पे ये बोलोगे कि ज्यादातर एक्सपीरियंस मिल रहे हैं, जो फ्रेशर भी हैं उनको भी इतना नॉलेज है कि मतलब वर्क तुम्हें करना क्या है, थोड़े डेडिकेटेड भी हैं टुवर्ड्स देयर वर्क, बट ऑलमोस्ट मतलब फन के साथ हम लोग पूरी एक्टिविटी परफॉर्म भी कर लेते हैं, हमारा काम भी हो जाता है एंड जो मतलब मजा आ रहा है वर्क करने। हम लोग जा रहे हैं अभी ट्रेनिंग पीरियड से और यहाँ पे अपन लोग आईडी कार्ड मिलने वाले हैं परमानेंट वाले, तो लेट्स गो। आदित्य सर पहले जाएगा, अब टांग के आएंगे भाई, लगेंगे एम्प्लॉय हैं। देव एक्साइटमेंट बताइए कुछ, कहाँ जा रहा है? इधर इधर इधर, अबे इधर आ भाई, चलिए हम लोग लेते हैं इनको जाने दीजिए। सो लेट्स गो। वाओ कितने अच्छे लग रहे हैं सब लोग यहाँ पे आईडी कार्ड पे। वाओ क्या बात है अफजल भाई, क्या बात है। ये अबे ये उससे टैप होता है, टैप होता है ये को टैप, तो मैं भी लेके आता हूँ। सो लेट्स गो। आईडी कार्ड था, नया लेते हैं। अफजल आईडी कार्ड दे दीजिए। नाम बताइए। हयाज अहमद। अभी देख रहे हैं भगदड़ मच चुकी है। बस अपन लोगों को आईडी कार्ड मिल गया है और फर्स्ट यहाँ पे अब अपन लोग ऑफिशियली स्टार्टअप के एम्प्लॉय हो गए। ये भी हमारे साथ है, बट इट इज आल्सो अ टेंपरेरी कार्ड। ऐसे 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 मूड खराब हो गया बस। बहुत कॉम्पिटेटिव लड़का है और ये देखो लेट स्पेशलिस्ट, लेट आते हैं हमेशा। आई एम पंचुअल मैन, लेट आते हैं। थोड़ा अच्छे से इनको ट्रीट कर दिया, प्यार से बोला।
तो यहाँ पे अपने जो बैच के बच्चे हुए हैं, हम लोग फ्री रहते हैं, अभी ट्रेनिंग चल रही है, फ्री है अपन। सो गाइस फाइनली अपन लोग बैठे खड़े हुए हैं स्टार्टक के बाहर, और अभी हम लोग की भाई चल रही है ड्यूटी, पर देख लो कैसी ड्यूटी चल रही है। हम लोग को होना चाहिए था बिल्डिंग के अंदर, पर अपन लोग है बाहर। आयुष सर हमारे, आयुष आ जाओ नीचे, चले आओ। रुक जा भाई, वहीं खड़ा रहे, मैं आ रहा हूँ। आ जा, पागल है, पैसा नहीं है, पागल है। अभी कुछ ऐसा ही सीन चल रहा है, रात का टाइम हो रहा है, अभी कुछ बज रहे हैं 11:34 और हम लोग को 1 बजे छुट्टी मिलेगी। सोफिया all are in the SME team, okay? भाई कुछ ज़्यादा close आ रहा है तू।